अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अज असीं तुहाडे वास्ते 5 जानवरों की लाट लैके आए हैं। देख लो माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद, जिहदे चो 4 पट्ठा ने, एक बरीडर है। तो एक पट्ठ तुहानूं असीं देंगे 2.5 तो 3 महीनों की गब्बण है, तो कन्फर्म है गब्बण है। तो वह भी पट्ठ तुहानूं एंड ते विखावांगे, नाल बरीडर भी विखावांगे। यह देख लो माशाल्लाह तुसीं चेक कर सकते हैं। पहले नंबर पर पट्ठ तुहानूं असीं टोर ते विखा दिंदे हैं और सफेद गदरी आखे जी माशाल्लाह, तो बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। यह देख लो माशाल्लाह तुहानूं असीं टोर ते विखा दिंदे हैं। देखो छाला मार रही है। दोस्तों तुम चेक कर सकते हैं दूसरे नंबर वाली पट्ठ बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद और गदरी अखे माशाल्लाह। देख लो, अगर किसी दोस्त ने पसंद आ जाए तो फोन पर रब्ता कर सकते हैं। फोन नंबर स्क्रीन पर चलता पे होना। नाल तो उन्हें इन्हों का रेट ही दस देने। 5 जानवरों की लाट का असीं 13,000 मुल कर रहे हैं। यह देख लो माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। अगे तो असीं तीसरे नंबर भी खा देने। जोड़े दोस्तों ने साडे चैनल सबसक्राइब नहीं किया, साडे चैनल सबसक्राइब भी कर लैन, नाल घंटी दबा लैन ताकि हर नवी आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। अगे हुण असीं तुहानूं तीसरे नंबर भी खा देने हैं और बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद है। देख लो दौड़ रही है तुहाडे सामने। दोस्तों तुसीं तीसरे नंबर वाले पट्ठ चेक कर सकते हैं। देख लो माशाल्लाह ये भी बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद और ये भी गदरी आखे माशाल्लाह। यह देख लो माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। जितने भी जानवर होंगे ना हाफिज गोट फार्म से तो बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद होंगे ने। देख लो माशाल्लाह ये तीसरे नंबर वाली पट्ठ है, ये भी तुहानूं असीं टोर ते विखा देने। यह देख लो यह तीसरे नंबर वाली है। दोवें देख लो जोड़ा है माशाल्लाह, तो बिल्कुल स्पीटा ला रहे हैं। यह दोस्तों आखिरी नंबर वाली पट्ठ है। तो यह तोहफा जो तुहानूं कहा सी यह तोहफा है। तो 2.5 तो 3 महीने की गब्बण है, तो कन्फर्म है गब्बण है। तो देख लो माशाल्लाह और सफेद आखे माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। तो मुल तुहानूं असीं फिर ही दस देने असीं, यानी कि यदा 13 पूरी लाट का 13,000 मुल कर रहे हैं। तो अगर किसी दोस्त को पसंद आ जाए तो फोन पर रब्ता कर सकते हैं। फोन नंबर स्क्रीन पर भी चलता पे आना। तो यह देख लो माशाल्लाह यह आखिरी नंबर वाली पट्ठ है, तो बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। ये जो तुहानूं तोहफा किया सी, इस तो बाद तुहानूं असीं बरीडर विखाने। यह देख लो नज़दीक करते तुहानूं असीं अख विखा देने दे। और यदा झालर चेक करो माशाल्लाह। इस तरह के जानवर सिर्फ तुहानूं हाफिज गोट फार्म तो मिलणगे। यह देख लो माशाल्लाह बिल्कुल। यह देख सकते हैं दोस्त, छड़ दे हुण असीं तुहानूं टोर के विखा देने। छाला मारे जिस तरह। यह तुसीं दोस्तों चेक कर सकते हैं जो तुहानूं बरीडर किया सी। यह देख लो पूरी लाट ही तुहानूं बरीडर देंगे। तो यह पहले जी पट्ठ विखाई है गब्बण पट्ठ, ये उस तरह यानी कि एक नस्ल है। ये वो नस्ल है कि जी यानी कि 3 4 बच्चे देने वाली है। तो जी इन्हों की माँ से वह भी 3 4 बच्चे देंदी सी। जिन्हें को असीं लैके आए उन्हें दसिया कि 3 4 बच्चे देंदी है, तो कन्फर्म है। तो यह देख लो माशाल्लाह इक्का नस्ल है। तो पाठी इस नस्ल यानी कि दोवें भैन भरा ने। यह देख लो नज़दीक कर दिखा दी। और सफेद है, पाठी भी सफेद है जे, सफेद आखे चे, तो यह बकरा भी सफेद आखे चे माशाल्लाह। यदा तुसीं झालर चेक कर सकते हैं। यह देख लो यह देख लो माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। अगर किसी दोस्त को पसंद आ जाए तो फोन पर रब्ता कर सकते हैं। फोन नंबर स्क्रीन पर चलता पे आना। यह देख लो दोस्तों छाला मारन। यह जोड़ा फिरदा है, दोवें भैन भरा ने। तो वह नस्ल है जी 3 4 बच्चे देने वाली है। यह बरीडर है, यह पट्ठ है।